नमस्कार दोस्तों, मैं विकास मंगल यूट्यूब चैनल के माध्यम से आज आपको अड़ूसे के पेड़ से अवगत करा देता हूँ। ये देखिए आप, ये अड़ूसा के पत्ते हैं, गौर से देख लीजिए। अड़ूसा दोस्तों श्वास रोग की, खांसी की, रक्त प्रदर की बहुत उत्तम औषधि है। ये बच्चों के जो निमोनिया रोग हो जाता है उसमें भी अच्छा काम करता है। आइए मैं आपको सर्वप्रथम बच्चों के निमोनिया के संबंधित रोग से बताता हूँ। यदि किसी बच्चे की छाती में कफ भरा गया हो और उसको डब्बा रोग हो रहा हो तो इसके पत्तों को बांट करके उसकी छाती पर लेप कीजिए आप। और डब्बा जहाँ ये छाती की जॉइंटों के बीच में जहाँ डब्बा रोग होता है वहाँ पर लेप कीजिए तो जो उसका जो कफ जो छाती में भरा गया है वो पतला होकर के दस्त के मार्ग से निकल जाएगा। और जैसे उसको खकार आएगा या खांसी आएगी तो उसके मुख के माध्यम से भी वो कफ पतला होकर निकल जाता है। यदि किसी को श्वास की गंभीर पुरानी बीमारी हो, श्वास रोग किसी चीज़ से नहीं जाता हो, तो इसके पत्तों को आप बाँट के रस निकाल लीजिए करीब 2 तोला। उसमें आधी चम्मच शहद मिला करके यदि वो इसको सुबह और शाम को पीता है तो उसका जो श्वास संबंधी रोग है वो जड़ से ख़त्म होने लग जाता है। इसी प्रकार यदि कोई व्यक्ति इसके रस को नहीं पीना चाहता तो इसके 4-5 पत्तों को लेकर के 1 गिलास पानी में उबाल लीजिए। और उबाल करके यदि वो व्यक्ति 1 गिलास का जब 1 कप पानी रह जाए तो उसमें आधी चम्मच शहद मिला के पिए तो सुबह शाम लेने से उसका श्वास रोग जो भी है उसमें बड़ा उत्तम कार्य करता है। ये दोस्तों एक विशेष बात आपको और बता देना चाहता हूँ, अड़ूसे के पत्तों की लुगदी में ताम्र की भस्म भी बनती है। दोस्तों ये मैंने आपको जो अड़ूसा आप देख रहे हैं इसे अवगत करा दिया है। ये आप देखिए, मैं भी एक विभिन्न औषधि उद्यान में आया हूँ ताकि आपको जो जो औषधि मेरे को मिलती जाए उन सबके गुणों से आपको परिचित करवाते जाऊँ। नमस्कार, धन्यवाद।